मेरे भाई को खाना था आज बतख। सुबह सुबह सारे जन मिलके बतख का शिकार करने लग गए, पर बतख किसी के हाथ में नहीं आया क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रगल हो रहा था उसको पकड़ने में। फाइनली मेरे एक भाई ने बतख को पकड़ा। तो मेरे भाई लोग आए हुए अपर असम से, डिब्रूगढ़ से, और वहाँ पे ऐसे ही कल्चर चलता है। और वहाँ पे जो भी मेहमान होता है बतख तो हमारे कल्चर और ट्रेडिशन में ही ऐसा है, ठीक है। उसके बाद मम्मी ने बनाया हमारे लिए टेस्टी सा बतख। इसको खा के मैं भी निकल गया यार ऑफिस के लिए, क्योंकि आज थी मेरी नाइट शिफ्ट। बहुत दिनों के बाद नाइट शिफ्ट पड़ी हुई थी, तो मतलब बहुत ज़्यादा मेरे को नींद भी आ रहा था, क्या करूँ क्या नहीं करूँ। उसके बाद भूख लगी तो रात के 3 बजे चले गए बाहर कुछ लाने के लिए। और ये प्यारा सा बच्चा यहाँ पे सोया हुआ था, वहाँ से हम लोग खाना वाना लेके आए, फिर अपना खाया। चलिए तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग पे। बाय बाय।